हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू क्यूमेन करी। आज मैं आप सभी से जो शेयर करने वाली हूँ वो एकदम मार्केट स्टाइल करारे प्याज के पकौड़ों की रेसिपी है जो आप घर पे भी बना सकते हैं। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल एंड क्विक है, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं। यहाँ प्याज के पकौड़े बनाने के लिए मेरे घर में जो रेशियो यूज़ होता है वो बेसन और प्याज के बीच में 1:1 का होता है। यानी कि अगर 1 कप के जितना आपने बेसन लिया है, ये बेसन मैंने छान के रख लिया, तो मैंने 3 बड़े आकार के प्याज लिए हैं। लॉजिक ये है कि इसको स्लाइस करने के बाद इसके स्लाइसेस 1 कप के ही जितने हों, तो इसीलिए मैंने 3 बड़े आकार के प्याज ले रखे हैं। इनको बीच से इस तरीके से हमें कट करना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, ये जो प्याज की गांठ होती है इसको हमें हटाना है। एक तो इससे बिटर टेस्ट भी होता है, इसको हटाने पे इसकी सारे जो लेयर्स हैं वो खुल जाएंगी, जिससे आपके पकौड़ों का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा और वो क्रिस्पी भी बनेंगे। ये हटाने के बाद इन्हें आप स्लाइस करिए। ना मैंने बहुत बारीक काटा है, ना मैंने बहुत ज़्यादा मोटा रखा है, एक स्टैंडर्ड साइज़ में काटा है। और इस तरीके से बाकी के भी हम स्लाइस कर लेंगे। स्लाइस करने के बाद इनको आप हाथ में लीजिए। आपने बीच से गांठ हटा दी है, तो इस तरीके से मसलने के बाद एक एक इसके लेयर्स खुल जाएंगे, इससे आपके पकौड़े बहुत अच्छे बनेंगे। ये देखिए, 1 कप के ही जितना ये हमारी सारी प्याज हो गई। 1 कप बेसन ये मैंने पहले से छान के रखा था, छानना ज़रूरी है ताकि लम्स ना बने। इसमें मैं 2 हरी मिर्च कटी हुई डाल रही हूँ। ½ टीस्पून के जितना रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। तीखापन आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये ½ टीस्पून के जितना मैंने चाट मसाला डाला। नमक स्वादानुसार। हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून। अब मैं यहाँ पे अजवाइन डाल रही हूँ। ये भी करीबन ½ टीस्पून के ही जितना मैंने डाला है। गरम मसाला 1/4 टीस्पून। भुना जीरा पाउडर वो भी 1/4 टीस्पून। अब इसमें हम अपनी प्याज डालेंगे। और ये मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, ये 2 टेबलस्पून के जितना मैंने चावल का आटा डाला ताकि क्रिस्पी बने। और ये मैंने हैंडफुल ऑफ चॉप्ड फ्रेश कोरिएंडर यानी कि हरे धनिया पत्ते डाले। मैं इनको हाथ से ही मिक्स करूँगी। मैं यहाँ पे कोई स्पैचुला वगैरह नहीं यूज़ कर रही हूँ। पहले सूखे आटा, मतलब ये जो सूखा आटा है बेसन का, इस तरीके से प्याज के ऊपर कोट कर दीजिए ताकि जितने मसाले और नमक डाला है सब अच्छे से मिक्स हो जाए और प्याज के जो जूसेस हैं वो भी थोड़ा सा आटे के साथ मिल जाएं। अब हम इसमें बहुत ही कम पानी का यूज़ करेंगे। कुछ लोग बेसन पहले फेंट देते हैं फिर प्याज डालते हैं, उससे आपके पकौड़े गीले बन सकते हैं। हमें क्रिस्पी बनाने हैं, तो मैं यहाँ पे पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं पानी जितना कम से कम यूज़ करूँ। मैंने 1 कप बेसन के आटे में कम से कम 1/4 कप के जितना पानी यूज़ किया है, उससे ज़्यादा नहीं यूज़ किया है। बाकी जब आप इस तरीके से हाथ से मसलते हो तो प्याज के जूसेस से भी आटा थोड़ा गीला हो जाता है, तो हमें बस इतना ही गीला रखना है। ये मिक्सचर इस तरीके से होना चाहिए। अब हम इसको फ्राई करेंगे। यहाँ तेल एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल ले सकते हो, आप सरसों के तेल में भी बना सकते हो, कोई इशू नहीं है। अब एक एक करके इस तरीके से हम प्याज के पकौड़े अपने गर्म तेल में डालेंगे। तेल का गर्म होना बहुत ज़रूरी है। साइज़ आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, ऐसे कोई पर्टिकुलर शेप नहीं है प्याज के पकोड़े का, ये रफली ऐसे ही डाले जाते हैं। आप यहाँ पे स्पून वगैरह से भी डाल सकते हैं, बट मैंने हाथ धोकर रखा था और ये ट्रेडिशनली इसी तरीके से बनता है हाथों से, तो मैं उसी तरीके से बना के आपको बता रही हूँ। जब प्याज के पकोड़े आप डाल रहे हो उस टाइम पे फ्लेम आप हाई रखिए और डालने के तुरंत बाद ही उसको मीडियम लो कर दीजिए। हाई रखेंगे तो वो ऊपर से तो पक जाएंगे बट अंदर से कच्चे रहेंगे। तो ये मैंने डालने के बाद इसकी जो हीट थी वो कम कर दी थी। फिर इसको करीबन 5 से 7 मिनट के लिए हर तरफ से घुमाते हुए अच्छे से आप इसको फ्राई कीजिए जब तक करारे ना हो जाएं। ये देखिए, बबल्स थोड़े से आने कम हो गए। जब तेल से बबल्स कम हो जाए तो इट मीन्स आपकी वो चीज़ उतने अच्छे से पक चुकी है। शुरुआत में डालते ही ज़्यादा आपको बबल्स दिखेंगे तो इट मीन्स वो पक रहा है। जैसे जैसे ये कम होंगे तो इट मीन्स आपकी वो चीज़ अच्छे से फ्राई हो रही है।
अभी भी थोड़ी सी कसर है, तो इसको हम हर तरफ से पलटेंगे और सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। ये बिल्कुल ऑलमोस्ट हो चुके हैं। अब मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम करारे प्याज के पकौड़े हमारे बिल्कुल रेडी हैं। सर्दियों में और बारिश के टाइम पे तो स्पेशली ये खाने का बहुत ही मन होता है और चाय के साथ बेस्ट कंपेनियन। इन्हें हम एक इस तरीके से पेपर टाल पे या टिश्यू पे निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा जो तेल है वो उससे निकल जाए। इसी तरीके से हम बचा हुआ भी फ्राई कर लेंगे। जितना मैंने बताया था उसमें 2 बार में ये फ्राई हो गए थे। ये देखिए हमारे प्याज के पकौड़े बिल्कुल रेडी हैं। इनको मैं एंजॉय करूँगी 1 कप चाय के साथ। इसके ऊपर थोड़ा सा ना आप चाट मसाला भी डालिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैं आपको थोड़ा सा ये दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी है। ये देखिए और अंदर से एकदम अच्छे से पक चुके हैं। तो आई होप आप सभी को आज का ये वीडियो बहुत पसंद आया हो। तो दोस्तों जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरीके की और भी रेसिपीज़ के साथ मैं आगे भी आ रही हूँ। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।